بسم الله الرحمن الرحيم مين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. ساڈی قسمت چ رب دی کتاب آ گئی. اچھی بولو تھوڑے تھوڑے نیڑے آ جاؤ قریب آؤ تھوڑے تھوڑے جاگو سیدھے پدرے ہو بس دعا ہی کرنی پریشان نہ ہو جائے جی کہ ان شاء اللہ ڈیڑھ دو گھنٹے بعد دعا کر دیں اگے اگے آ جاؤ. آ جڑے باہر بیٹھے نے اندر آ جاؤ. جڑے ساتھی باہر بیٹھے نے اندر تشریف لے آؤ. جڑے اندر نے بے شک باہر چلے جاؤ. آ جاؤ آ جاؤ. ہاں جی ماشاء اللہ ہوئے جی اللہ وہ جر اندر آن گے پھر ہوئے گی. اور جڑے باہر بیٹھے نے اندر آ جاؤ گوڈے چھڑ کے تو قریب ہو کے بیٹھو. ساڈی قسمت چ رب دی کتاب آ گئی دیکھو رحمت کیویں بے حساب آ گئی. نہیں نہیں ساڈی قسمت چ رب دی کتاب آ گئی لوگو اللہ دا قرآن عظمت والا ساری کائنات وچ بہت برکت والا جڑی مدنی نو ملیا او رحمت والا لیلۃ القدر اترن رات آ گئی ساڈی قسمت چ رب دی کتاب آ گئی لوگو آدم نو معافی لی آیت ملی ہزارہ آیتاں دی سانو تلاوت ملی لوگو آدم نو معافی لی آیت ملی ہزارہ آیتاں دی سانو تلاوت ملی حشر دا دن سفارش شفاعت ملی حشر دا دن سفارش شفاعت ملی ای نور قبراں چ بن مہتاب آ گئی ساڈی قسمت چ رب دی کتاب آ گئی لے تلاشی تیرے سامنے کائنات ہے بدلی انجیل زبور تورات ہے میرے مدنی دی قرآن دی کیا بات ہے بن کی ختم نبوت دا تاج آ گئی ساڈی قسمت تے رب دی ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل شانہ دی ذات واسطے خاص بے شمار لا تعداد ان گنت درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ. ذرا بہار پیدا کر دیو جناب محمد رسول اللہ. منہ میٹھا کرو جناب محمد رسول اللہ. ماشاءاللہ آو آو جی ساڈے کول پہجن آ گئے حکیم غلام نبی خادم صاحب حفیظہ اللہ ستارہ چوک تو تشریف لے آئے. یہ بھی میرے بڑے بھائی نے کلاس فیلو نے میرے ساتھی نے تے قاری عبد الجبار مجاہد صاحب بھی میرے ساتھی نے اے الحمدللہ انہاں دی محبت لے کے آئیے. میرا اگے بیان سی چک بخشے والا بیان کر کے واپس آ رہے میرے نال قاری ابو سفیان صاحب نے تے کہن لگے جی پروگرام اجے جاری میں کہ چلو آپاں قاری صاحب دی ملاقات کر کے آنی بس اگو ہے تو ماشاء اللہ چلو کوئی دعوا لین دا موقع مل گیا ہے تے نال زیارتاں بھی ہو گئی ہیں. دعا فرما اللہ ہی محبت قائم رکھے. یہ دینی محبت نے دینی رشتے نے اللہ پاک دنیا آخر دی کامیابی تشتا دا باعث بنے. آخو آمین پھر آخو آمین. میں بڑے ہی مختصر وقت دے اندر پیغام دینا چاہنا کہ عزت اللہ دے قرآن نالے بولو عزت اللہ دے بولو بولو عزت اللہ دے اچھی بولو عزت اللہ دے. آج امت مسلمہ پریشانی دا شکار ہے حضرات ہر بندہ پریشان ہے. میرا بزرگ ماں بہن بیٹی حضرت جی پریشانیاں جان نہیں چھڑ دیا دکھ جان نہیں چھڑ دے. حضرات پوری دنیا دے جو مسلمانہ دی صورت حال ہے تہاڈے سامنے آ حکومت پیسہ وسائل ٹیکنالوجی اسلحہ افراد طاقت سب کچھ ہونے کے باوجود مسلمان اینے ذلیل نے خار نے رسوا نے مجبور نے مقہور نے کہ حضرات
तारीख अंदर मिसाल नहीं जो मिलती। मुसलमाना का खून इन्ना सस्ता हो चुकी है, मुसलमाना के खून नालो पानी का गलास कीमती है, गैर मुस्लिम तगूती ताकत मुसलमाना के मुसलत ने। वजह क्या है, इल्लत क्या है, सबब क्या है, सुनिए हदीस मुस्लिम दी पढ़ के आया, हदीस रा तैयार न सुनिए। इमाम अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, उच्ची बोलो और उच्ची बोलो। बड़ा बखील बंदा जरा नबी दा नाम सुन के दुरूदे पाक ना पढ़े, प्यार ना दुरूदे पाक पढ़ने, मुहब्बत ना पढ़ने। अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने तकल्लम फरमाया, इन्नल्लाह यरफउ बिहादल किताब अकवामन व यज़उ बिही आखरीन। तवज्जो कीजिए, कौन है ताजेदार दा फरमान अदीमे के लोगो, अल्लाह कुरान की वजह तो इज्जत अदा कर दे ने, अल्लाह कुरान छोड़न की वजह तो कौमां नूं जलील कर दिया कर दे ने। ओ परेशानी दियां गल्लां करन वाले आ, दुखां दरों नारोन वाले आ, तू कहना परेशानी जान नहीं छड़ दी, रोजी च बरकत कोई नहीं रहेगी, कारोबार नहीं मिलता पिया। हजरात राते आन सुनी, इज्जत मिलेगी अल्लाह दे कुरान नाल। कुरान पढ़िया कर, कुरान सुनिया कर, कुरान नाल प्यार करिया कर, कुरान दिया तिलावतां करिया कर, कुरान दा तर्जमा याद करिया कर, कुरान करीम दे मुताबिक अमल करिया कर, कुरान करीम दा निफाद पढ़िया करिया कर। आप कुरान पढ़, बच्चा नूं कुरान पढ़ाया कर, अपनिया बेटिया बेटिया नूं कुरान सिखाया कर। मेरे पाक पैगंबर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया के लोगो, अल्लाह कुरान दी वजह तो इज्जत शान आबरू ते मुकाम अता फरमाएगा। एक और हदीस सुनिए मुस्लिम दी हदीस पाके, अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह, उची बोलो उची बोलो। अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह, ओ सोना नबी मदीने आया, रब रहमत फेरा पाया। सोना नबी मदीने आया, रब रहमत फेरा पाया। उन्हें रब दा कुरान सुनाया, साडा सुता नसीब जगाया। ओदी असमत दा, ओदी असमत दा की बयाने, ओदी असमत दा की बयाने, जिस नाजल होया कुरान, कुरान कुरान। ओदी असमत दा की बयाने, जिस नाजल होया कुरान, जो दसोंगिया सारा जहाने, उन्हों रब ने मेराज कराया। ओ सोना नबी मदीने आया, रब रहमत फेरा पाया। उन्हें रब दा कुरान सुनाया, साडा सुता नसीब जगाया। करा कुरान नाल इज्जत मिलती जे, कुरान नाल मुकाम मिलता जे, कुरान नाल बरकतां मिलदियां ने। अल्लाह अकबर कबीरा, में कुरान भी पढ़ना, नबी दी हदीस भी पढ़ना चाहना है। तवज्जो कीजिए, मालिक कायनात दा कुरान तर्जमा नहीं कर रहा है। फरमाया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب। लोगों इत्मीनान मिलेगा, सुकून मिलेगा, चैन मिलेगा, बरकत मिलेगी, रहमत मिलेगी, अगर अजमत मिलेगी, वकार मिलेगा, अल्लाह दे कुरान नाल मिलेगा, अल्लाह दे शिकर नाल मिलेगा, अल्लाह दे शिकर नाल सुकून मिलेगा। अल्लाह को अकबर कबीरा, कुरान का दूसरा मौका मुझे शुरू चुमैत पढ़ के आया, वनु नस्जिलो मिनल कुरानी मा हुआ शिफा उन व रहमतुल्लिल मुमिनीन ولا يزيد الظالمين إلا خسارا।
कुरान शफा भी है, कुरान रहमत भी है। तो हदीस मुस्लिम भी पढ़ना चाहना है, अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया, अल्लाह तआला ते अन सुनी नबी दी हदीस पढ़ा, व मा इजतमा कौम फी बैती मिन बुयूतिल्लाहि यतलूनहु किताबल्लाहि व यतदारसूनहु बैनहुम इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना व गशियतहुमुर रहमा व हफ्फतहुमुल मलाइका व ज़करहुमुल्लाह फी मन इंदाहो। तर्जुमा समाप्त कीजिए, अल्लाह दे पाक पैगंबर इमाम अल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया के लोगों जब अल्लाह दे घर विच किसे घर दी अंदर लोग कुरान जमा हो के कुरान पढ़ने वाले और लोग अन्ना सुनिए, अल्लाह अकबर कबीरा ये अल कुरान इस्लामिक सेंटर अंदर बैठ के कुरान पढ़ने वाले कुरान पढ़ाने वाले अल कुरान इस्लामिक सेंटर के अंदर कुरान सीखने वाले कुरान सिखाने वाले कुरान याद करने वाले कुरान याद करवाने वाले तवज्जो कीजिए। जिन्ना लोगों का कुरान प्यार है, जिन्ना लोगों की मोहब्बत कुरान पै जांदियां ने, मेरे आका ली सलाम फरमांदे ने नज़लत अलैहिम सकीना। अल्लाह ऐसे लोगों ने जिंदगी सुकून वाली अता कर देंदा, बोलो ऐसे लोगों ने जिंदगी, बोलो जिंदगी। मैं उन लोगों ने पैगाम देना चाहना जेडे ये कहते ने जी मैं अपने बच्चे को कुरान पढ़ाता ला तो खावे कितों, मैं क्या मूँह बिचो क्यों शेर जी कुरान पढ़ावे कितों खावे, मैं क्या मूँह बिचो है की खावे, मैं क्या का खावे का घास खावे क्यों जी, जेडे कुरान पढ़ते पढ़ाते ने क्या का खाते ने वो चारा खाते ने, इन्ना खाते जे इन्ना खाते जो सोच नहीं सकते। कोई खतीब कोई कारी कोई मौलवी कभी भुखा मरिया, जो तो भी मरिया शहीद होके मरिया। हजरात अर्ज करना चाहना एक गल ना करिया घर कितों खावे कितों खाएगा। हजरात अर्ज करना चाहना मेरे पाक नबी का फरमान अदीमे के लोगों अल्लाह कुरान वाले नु इज्जत अता कर दे दे, अल्लाह कुरान वाले नु सुकून अता कर देने, अल्लाह कुरान वाले नु बरकत अता कर देने। अल्लाह दे नबी दी असमो तो सच्चे जावा, नबी दी हदीस लख वार कुर्बान जावा। लोगो सुन लो, पूरी दुनिया ते तो कोई कारी कोई मौलवी खुदकुशी करता नजर क्यों जी, कभी मौलविया ने रोड ब्लॉक नहीं किया, कभी कारिया ने हड़ताल नहीं की, खप नहीं पाई मुतालबा क्यों जी, तनखा किन्नी 10,000 तनखा किन्नी जी 20,000 बच्चे किन्ने कहना 10 गुजारा की अल्लाह का शुक्र है क्यों जी, इवें है कि नहीं। दूसरी तरफ देख लो महीने दे 1.5 लाख 2-2.5 लाख रुपया मंथली सैलरी महीने दी, पूछो की हाल, कहने जो मर गए बच्चे किने कहते 2 ही अच्छे बच्चे 2 ही ने सुकून कोई नहीं, क्यों नहीं सुकून क्यों नहीं सुकून। अल्लाह की इज्जत नु गवाह बना के कहना चाहना मेरे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया के लोगों जरा कुरान छड़ेगा कुरान को दूर हो जाएगा, कभी बरकत नहीं पा सकता, कभी सुकून नहीं पा सकता, कभी इज्जत नहीं पा सकता, कभी चैन नहीं पा सकता। तीन तीन भी गल समझाना चाहना कि है नफस के हाथों मजबूर कितना, सब कुछ जान की भी है आज लाशऊर कितना, जिस चेहरे ने एक दिन खाक में मिल जा इस चेहरे पे है तुझको गरूर कितना। हजरात अर्ज करना जाना एक सजदे के इनकार ने इबलीस को शैतान बना दिया, तो खुद जान ले तेरा है कसूर कितना, जिनकी सुन्नत पे चलना तुझको गवारा नहीं, तेरे लिए बुरे थे हुजूर कितना, तूने चखी है फकत गुनाहों की लज्जत मुस्लिम, तू क्या जाने किसी के इलाही में है सरूर कितना।
सरूर ही सरूर है, सुकून ही सुकून है, बरकत ही बरकत है, चैन ही चैन है, रहमत ही रहमत है, इज्जत ही इज्जत है। मेरे पाक नबी दा फरमाने के लोग कुरान और मोहब्बत का नतीजा नज़लत अलैहिम सकीना वगशियतहुम रहमा वहफ्फतहुमुल मलाइका वज़करहुमुल्लाह फीमन इंदहु। दुनिया की इज्जत मिल जाएगी, दुनिया से शांति मुकाम मिल जाएगा। हजरात अर्ज करना चाहना, अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया के लोगो इस कुरान अल प्यार पालो, दुनिया ते चैन रहमत सुकून इज्जत बरकत मिल जाएगी और कबर अंदर आसानियां हो जाएंगियां। कबर अंदर कुरान तेरा साथी बन जाएगा और कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह कुरान दी बरकत नाल अपनी रहमत दे नाल जन्नत दा मेहमान बनाएगा। तेनू को हदीसा पढ़नी गल मैं मुकान लगा। हजरत सही बुखारी दी हदीस पाके इमाम अल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने फरमाया अल माहिर बिल कुरान मा सफरतिल किराम बरर वल्लजी यकरा अल कुरान वयततौ वहू अलैहि शाकुन लहू अजरान। मेरे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलो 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 जरा सल्लल्लाहु उची बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया के लोगो जरा कुरान पढ़े कुरान दा तर्जमा भी जाने अल्लाह तर्जमा पढ़न दी तौफीक दे दे। पर साडे कोल टाइम है क्यों नहीं हाय अल्लाह जरा कुरान पढ़े कुरान दा तर्जमा भी जान दे मानी भी जान दे तफसीर भी जान दे। मेरे आका दा फरमान है के लोगो कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह ऐसे बंदे नो मुअज्जज़ फरिश्तियां दा साथ नसीब फरमाएगा। और अगली गल वल्लज़ी यक़रअुल कुरआन वयतताऊ वहू अलैहि शाकुन लहू अजरान। जरा बंदा कुरान पढ़े लेकिन पढ़िया नहीं जाता, अटक अटक के कुरान पढ़ने वाला, अड़ अड़ के रुक रुक के कुरान पढ़ने वाला, कुरान दे अल्फाज जबान ते चढ़ते नहीं, ये मेहनत कर रहा है कोशिश करता पिया है। मेरे पाक पैगंबर अली सलाम फरमाते ने लोग अल्लाह से बंदे नो दोरा अजराता फरमाएगा। लोन बंदा किसी ने कहे ना यार कुरान पढ़िया कर, कुरान पढ़ ना कुरान पढ़ कर, अब्दुल जबार मुजाहिद सब करा कुरान। लो जी लो मेरी उम्र है कुरान पढ़ने वाली। तेन की होया कहते मेरी उम्र ज्यादा होगी, मैं ओवर एज हो गया, मैं ओवर एज हो गया तो ये हम कुरान पढ़ने मेरे वास की गल नहीं रहेगी। क्यों? जबान मेरी अड़ती है, जबान मेरी तोतली होगी, जबान थथलांदी है, ये मेरी जबान ते कुरान दे अल्फाज चढ़ते नहीं है। लोग गुस्सा ना करया जे, जिन्ना जबाना ते कंजर चढ़ जाते ने उते कुरान दी आयतां एक गल ध्यान रखो। और जिन्हें सारा दिन फनी क्लिप सुनने ने ते सारा दिन ठठा ते मजाक, जिन्हें सारा दिन इवें दे लतीफे सुनने ने ते किसे कहानियां, ते वो फिर कुरान दी आयत पढ़ सकदा? बोलो कुरान दी आयत पढ़ सकदा? मौलवी भी क्यों ना होवे, लामा भी क्यों ना होवे, अपने आप नूं लामा कहलवाए ते मौलवी ते बड़ा वड्डा फन्ने खां बणिया फिरे। अगर वह भी लतीफिया ते लगदे अल्लाह उहदे कोल भी कुरान वाले नेमत खोह लैंदे, वह भी कुरान नहीं पढ़ सकदा। कुरान उस ज़बान ते आएगा जेरी पाक जबान है, सोहनी जबान है, मिठी जबान है, पकीदा जबान है, सुथरी जबान है। हजरात अर्ज करना जान अल्लाह दोरा जरा ता करेगा, नहीं समझ आई आखिरी गल्ला करा। मेरे पाक पैगंबर अली सलाम फरमाते के लोग कयामत का दिन होएगा अस्सियामु वल कुरान यश्फान लिलआबदी। कयामत का दिन होएगा, कयामत वाले दे लोग ए अल्लाह का कुरान माह सयाम माह रमजान ये बंदे दे फारसी बन के आ जाएंगे। हजरात अर्ज करना चल मेरे आका दा फरमाने के लोग इना कुरान की बरकत की वजह तो माह रमदान की बरकत के नाल अल्लाह मुआफ फरमा के जन्नत का मेहमान बनाएगा। पढ़ कुरान, पढ़िया कर कुरान, अपने बच्चों नु कुरान पढ़ा सिखा। मेरे आका दा फरमाने दी में कयामत दा दिन होएगा यु कालू साहिब बिल कुरान
इकरा भरत की भरत तिल कमा कुंत तुरत तिल फी दुनिया फइन्ना मन जिला तक इंद आखिरी आयतुन तक रहूँगा। कल क़यामत दा दिन होएगा मेरे माल के कायनात फरमाएगा मेरे बंदे ओ मेरे बंदे कुरान पढ़दा जा पढ़दा जा पढ़दा जा जन्नती मंदला ते चढ़दा जा। एक छोटी इज्जत है बड़ा वड़ा सरप्राइज है बहुत बड़ी इज्जत की गल है अल्लाह आप सुनेगा कुरान। और मेरे बंदे दुनिया ते कुरान सुनाया करदा दुनिया ते कुरान पढ़िया करदा दुनिया ते कुरान पढ़ाया करदा दुनिया ते कुरान इस्लामिक सेंटर तो कायम कर छड़िया दुनिया ते कुरान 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 कर छड़िया। और मेरे बंदे कुरान पढ़दा जा चढ़दा जा चढ़दा जा फइन्ना मंज़िला तक इंद आखिरी आयत तक जिथे कुरान करीम दा इख्तिताम होएगा उथे तेरा मकाम होएगा। ताई ते कहा करना के तौरात ज़बूर इंजील भी तौरात ज़बूर इंजील भी पर बखीरा शान कुरान दाए रब चाया जिन हिफाजत ए फैसला रब रहमान दाए। अल्लाह हिफाजत करवाते पेने करी अब्दुल जबार मुजाहिद साहब के जरिए अल्लाह ने कुरान की हिफाजत करवाई है। जगह जगह मदारस कायम ने जामियात कायम ने अल्लाह ने इन्हें जामियात के जरिए इन्हें मदारस के जरिए कुरान महफूज करवाया है। ताई तर्द कर रहे हैं कि तौरात ज़बूर इंजील भी पर बखीरा शान कुरान दाए रब चाया जिन हिफाजत दा ए फैसला रब रहमान दाए एक हरफ ते नेकी दा मिलदी नाल इज्जत भी बेबहा मिलदी। नारे तकबीर नारे तकबीर शाने कुरान शाने शाने कुरान जिंदाबाद। मौलाना कारी अब्दुल रजाक ताहिर साहब अल्लाह जिंदा एक हरफ ते नेकी दा मिलदी नाल इज्जत भी बेबहा मिलदी। कुरान शफा दा नुस्खा है कुरान शफा दा नुस्खा है पढ़ कुरान कुरान शफा दा नुस्खा है नाल नुस्खा इत्मीनान दाए तौरात ज़बूर इंजील भी पर बखीरा शान कुरान दाए। तवज्जो कीजिए होया नादिल ए जिस रात लोगों उस रात दी है क्या बात लोगों है हजार महीने तो बेहतर इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أرضك ردرت يا نسني هو يا نازل ए जिस रात लोगों उस रात दी है क्या बात लोगों है हजार महीने तो बेहतर है हजार महीने तो बेहतर नहीं हद बनना कोई शान दाए तौरात ज़बूर इंजील भी पर बखीरा शान कुरान दाए और बचाया जिन हिफाजत ए फैसला रब रहमान दाए। बड़ी प्यारी गल करना चाहना जेड़े प्यार इदे नल पागे ने सौ रब दी इज्जत पा गए ने
देखो मेरे उलमा नो, देखो मेरे खुतबा नो, जेड़े प्यार इदी नल पागे ने सौरभ दी जगत छा गए ने। ए बसारत कुर्सिया तो बद के, ए सदारत कुर्सिया तो तुम कुर्सिया मुबारक, ए बसारत कुर्सिया तो बद के उच्चा मृत पकारी कुरान गए तोरात जबूर इंजील बिए पर वखीरा शान कुरान दए रब चाया सिंह हिफाजत दा ए फैसला रब रहमान दए क्यामत दिन होना है उस हुक्म कारी नु पढ़दा जा नाले पढ़दा जा नाले चढ़दा जा उस हुक्म कारी में पढ़दा जा पढ़ पढ़ के जन्नत चढ़दा जा वरना सताई है जा तेरी नहीं समझ आई वन्ना सताई है जा तेरी ओ कारी साहब वन्ना सताई है जा तेरी वन्ना सताई है जा तेरी उच्चा मृत पपड़न पड़ान दाए तौरात जबूर इंजील पिए पर वखीरा शान कुरान दाए रब चाहे हिफाजत ए फैसला रब रहमान दाए मालिकी कहना दा कुरान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम وَنَزَّلَ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا میں دعا کروں گا اللہ سانو سارے انو زندگی شان والی دے دے قرآن والی دے دے अल्लाह मौत भी कुरान वाली नसीब फरमाए यार आमीन कह दियो जिन्हें मेरे भाई मेरे बुजुर्ग मेरिया मावा बहन तशरीफ ले आईया ने मैं सारे वास्ते दुआ को अल्लाह रात की आखिरी घड़ियाँ शुरू हो चुकी ने अल्लाह इन्हें सारे ईमान से जिंदा रखी कुरान से जिंदा रखी तो मौत आए तो ईमान और कुरान पढ़दे मौत आ जाए क़यामत दा दिन होएगा अल्लाह फरमाएगा या अय्या तो नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बी की राज़िया मर्ज़िया फदखली फी इबादी वदखली जन्नती मैं लफ्ज़ इक्तफा करना बाकी फिर कदी सी अकूल को लिहाजा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वले सायर मुस्लिमीन आखिर हैं तो फिर सुनावांगे कहना माँ बाप वाली फिर पुत्र सुना शेख साहब का हुक्म है जड़ी सफारी पार्क सुनाई सी अब पिछले दिन